सिंपल आपने पावर बैलेंस में आना है। ओके, सिलेंडर सेलेक्ट करना है आपने जिसमें मिसफायर होगी। ये 1 नंबर सिलेंडर है, इसको आपने कंफर्म करना है। अगर हमारी जो वाइब्रेशन है इंजन की सेम टेस्ट टू स्टार्ट जो है ना मैं करता हूँ, तो अगर हमारी वाइब्रेशन सेम रहती है, मतलब अगर मिसफायर इससे ज़्यादा नहीं होती तो इट्स मीन कि हमारा वो सिलेंडर काम नहीं कर रहा। और अगर इसमें जो मतलब कि करंट जो मिसफायर हो रही होगी, अगर उसमें ज़्यादा मिसफायर होने लग जाती है, जब हम टेस्ट टू स्टार्ट करते हैं ना, तो अगर वो मिसफायर ज़्यादा होने लग जाती है इट्स मीन कि वो सिलेंडर हमारा काम बिल्कुल ठीक आ रहा है। सेम इसी तरह जिस तरह आप मैनुअली कोयल को डिसेबल करते हैं, कोयल को बाहर निकालेंगे तो इंजन मिसफायर ज़्यादा करने लग जाएगा। सेम इसी तरह ये भी बहुत सिंपल है। इसी तरह यहाँ बस ये कंप्यूटर से चेक हो जाता है। पावर बैलेंस ओके। अगर आपने कोई भी सिलेंडर सेलेक्ट करना है, सिलेंडर सेलेक्ट करें, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, ओके कंफर्म करें और टेस्ट टू स्टार्ट। ओके, ये मिसफायर ज़्यादा हुई और आरपीएम इसके देखा नीचे आ गए थे। सेम है, सिंपल है। और इसी तरह मिसफायर चेक की जाती है मैनुअली तरीके से। टोयोटा हो, निसान हो, मतलब अगर किसी भी एक्टिव टेस्ट में अगर ये फीचर आता है कि आप मिसफायर चेक कर सकते हो, तो इस तरह चेक करते हैं। और आपका कोई कोड वगैरह मेंशन ना हो रहा, मतलब कोड जनरेट ना हुआ वो। ओके, थैंक यू, आपने अपना कीमती टाइम दिया। अल्लाह हाफिज़।